अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। टुडे वी विल स्टार्ट चैप्टर थर्ड एंटाइटल तेनाली रमन। बिफोर वी रीड आउट द चैप्टर, लेट्स हैव सम नॉलेज अबाउट द पर्सन तेनाली रमन। हु वॉज ही? तेनाली रमन वॉज ए फेमस इंडियन पोएट, स्कॉलर, थिंकर एंड स्पेशल एडवाइजर इन द कोर्ट ऑफ श्री कृष्ण देवरिया। ही वॉज ए तेलुगु पोएट हु हेल्ड फ्रॉम आंध्र प्रदेश रीजन and known for the folk tales which focused on his wit. If you recall your memory, I am sure that you must have heard the name Tenali before somewhere or the other, because you can find many tales related to his intelligence and wit on the television, on the internet, in the books, or through many sources. So there are plenty of stories that you can find about Tenali Raman's intelligence. And he was born in 1514 in Guntur and died in 1575 in Delhi. His full name was Tenali Rama Krishna. Now I'm going to read the chapter for you. Match the lines with me. Tenali Raman was a famous jester and poet in the court of Krishnadevarya, the king of Vijayanagar. Many stories are told of his wit and wisdom. The tales related to Tenali Raman's intelligence and wit had reached far and wide. So they also reached the Mughal court in Delhi where Babur ruled. When Babur heard about Tenali Raman, he wished to meet him. So in the first paragraph, first let me tell you that this story has been extracted from the history. Yes, it was the time period of medieval history. That time in Delhi, Babur was ruling over the country. Who was Babur? Babur was the father of the great Mughal emperor Akbar. Okay, so uske time ki ye story hai. First let me tell you that who was Tenali Raman. Tenali Raman was a famous jester and poet in the court of Krishnadevarya, the king of Vijayanagar. Underline these two lines, it could be an answer for any question. So Tenali Raman kaun tha? Wo bahut hi zyada famous jester tha. What is the meaning of jester? Jester means clown. The person who makes the things, who present the things in a funny way. Okay, that is called a jester. So Vijayanagar ke jo raja the, Krishnadevarya, unke court mein. What is the meaning of court? Court means darbar. It is a kind of meeting room where all the ministers of king sit down and discuss about the problems of people and get the solution of it. Okay, so that meeting room is called the court that time. Okay, so jo Vijayanagar ka raja tha Krishnadevarya, uske court mein ek bahut hi famous kavi tha जिसका नेम था तेनाली रमन। वो फेमस क्यों था? क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट था। ही वॉज़ रियली क्लेवर एंड इंटेलिजेंट। उसकी जो चतुराई वाली बातें थी और उसकी जो बुद्धिमत्ता से रिलेटेड बातें थी, वो दूर तक लोगों तक पहुंच चुकी थी। सारे उसके बारे में जानते थे दैट देर इज़ ए मैन, देर इज़ ए पोएट नेम तेनाली रमन हु वॉज रियली इंटेलिजेंट एंड कैन सॉल्व एनी काइंड ऑफ पजल। ओके, सो दूर दराज तक, दैट मीन्स फार एंड वाइड, दूर दराज तक उसकी इस चतुराई की कहानियाँ, चतुराई की जो बातें थी, दूसरों तक पहुँच चुकी होती हैं। और इस टाइम दिल्ली में बाबर का शासन होता है। ही वॉज रूलिंग ओवर द कंट्री एट दैट टाइम। तो जब बाबर के दरबार में तेनाली रमन की और स्टोरीज पहुँचती हैं, उसके बारे में लोगों में आपस में जब वो बातें सुनता है कि एक तेनाली रमन करके एक पोइट है जो कि बहुत इंटेलिजेंट है, तो वो अपनी इच्छा जाहिर करता है उससे मिलने के लिए। देन वॉट हैपेंड नेक्स्ट? दस बाबर्स मैसेंजर रीच्ड विजयनगर, राजा कृष्णदेवरिया द रूलर ग्रीव अफ्रेंसिव। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अफ्रेंसिव? अफ्रेंसिव मीन्स टू गेट वरीड और गेट स्केर्ड और गेट एंग्शियस। ओके, ही थॉट दैट द मुगल एम्परर हैड सेंट हिज मैसेंजर टू फाइंड एन एक्सक्यूज टू अटैक हिज किंगडम। उस टाइम पे जब कभी भी राजा को किसी भी दूसरे किंगडम पे या किसी भी दूसरे स्टेट पे जब अटैक करना होता था,
तो व्हाट दे यूज टू डू इज टू सेंड ए मैसेंजर टू दैट किंग्स कोर्ट. ओके, तो अगर किसी भी राजा को उस टाइम पे किसी दूसरे राजा के राज्य पे अटैक करना है तो उसके लिए वो पहले अपना मैसेंजर भेजते थे. उस टाइम पे ये होता था, इट्स यूज टू हैपन दैट टाइम. ओके, तो जब बाबर ने तेनालीरामन से मिलना चाहा तो उसने अपने मैसेंजर को विजयनगर राजा के कृष्णदेवरिया के पास भेज दिया. जब कृष्णदेवरिया के पास वो बाबर का मैसेंजर उनके दरबार में आने लगता है तो उसे देख के राजा कृष्णदेवरिया बहुत ही ज़्यादा एंग्शियस हो जाता है, डर जाता है, वरीड हो जाता है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि बाबर ने उसके किंगडम पर अटैक करने के लिए अपने मैसेंजर को भेजा है. बिकॉज दैट टाइम बाबर वॉज रियली अ पावरफुल एम्परर, हर जगह उसी का अधिकार था. तो इसलिए उसने उसको ये डर हो गया कि कहीं मैसेंजर बाबर ने भेजा तो हमारे किंगडम को खतरा तो नहीं हो जाएगा. Then he thought that the Mughal emperor had sent his messenger to find an excuse to attack his kingdom. The Raja was relieved when the messenger said, "Our emperor wants to meet Tenali Raman. Maharaj, please send him with me to Delhi court." तो जब राजा को ये सुनने में आता है, जब बाबर का messenger means दूत, बाबर का संदेश पढ़ता है राजा के सामने, कृष्णदेवरिया के सामने, कि हमारा राजा आपके एक बहुत ही फेमस कवि तेनालीरामन से मिलना चाहते हैं, तो ये सुनकर फिर कृष्णदेवरिया के सांस में सांस आती है कि चलो, ही फेल्ट रिलैक्स्ड कि चलो अटैक वाली कोई बात नहीं है, बल्कि बाबर हमारे एक फेमस पोर्ट से मिलना चाहते हैं. और साथ ही साथ वो जो बाबर का मैसेंजर होता है वो ये भी रिक्वेस्ट करता है कि उसी के साथ तेनालीरामन को भेज दिया जाए दिल्ली कोर्ट में. देन वॉट हैपेंड नेक्स्ट, द राजा अग्रीड, ही सेड, तेनाली आई ऑर्डर यू टू गो विद दिस मैसेंजर टू द मुगल कोर्ट एंड प्रूव योर मेटल. अंडरलाइन द वर्ड मेटल, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ मेटल? मेटल मीन्स टू शो द स्पिरिट और टू शो द वर्थ. ओके, वर्दी. Remember, the honor of our kingdom is in your hands. If you impress the emperor and get a reward from him, reward means inam, prize, I promise to gift you 10,000 gold coins. तो राजा तेनाली को दिल्ली कोर्ट में भेजने के लिए राजी हो जाता है और तेनाली को बुला के कहता है कि मैं तुम्हें ऑर्डर देता हूँ, हुक्म देता हूँ कि तुम मुगल कोर्ट यानी कि मुगलों के दरबार में जाओगे और अपनी स्पिरिट अपने आप को प्रूफ करोगे. दैट यू हैव टू प्रूफ योर सेल्फ दैट एवरी जो भी आपके बारे में आपके इंटेलिजेंस के बारे में लोगों को पता है वो सच है और ये आप डिजर्व करते हो, ये बात को आपको प्रूफ करके आना है. साथ ही उसने ये भी कहा कि हमारा जो किंगडम का जो सम्मान है, ऑनर है, वो अब तुम्हारे हाथ में है. अगर तुम मुगल एम्परर बाबर को खुश करने में, इम्प्रेस करने में कामयाब हो जाते हो तो मेरी तरफ से तुम्हें इनाम मिलेगा. इनाम में क्या मिलेगा उसे? 10,000 गोल्ड कॉइन्स, 10,000 सोने की अशर्फियाँ उसे मिलेंगी. देन तेनाली रिप्लाइड, आई विल नॉट लेट यू डाउन योर मैजेस्टी. और तेनाली पे कहता है कि मैं आपकी आपकी उम्मीदों को पूरा करूँगा, आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करूँगा. द नेक्स्ट डे तेनाली left with the messenger. When Babur heard that Tenali Raman had arrived, he said to his courtiers, courtiers means darbari, you all know he is very witty man. However, if I find anyone laughing at his jokes, that person shall be punished. तेनालीरामन जैसे ही दरबार में आता है उस कोर्ट में, तो बाबर क्या कहता है कोर्टियर से, उसके आने से पहले बोलता है अपने दरबारियों से कि जैसे कि तुम सबको पता है कि तेनालीरामन बहुत ही ज़्यादा अकलमंद है, चतुर है, तो उसके जोक्स पे कोई भी किसी को भी रिएक्ट नहीं करना है, हंसना नहीं है. अगर किसी ने भी उसके जोक्स पे हंसा तो मैं उसे पनिश करूँगा, दंड दूंगा. At the royal court, Tenali tried many antics. Antics means funny tactics, okay? But no one smiled. He said many amusing things. Amusing means interesting, okay? But no effect.
15 days passed by, but all his efforts to make people laugh failed. तो क्योंकि बाबर ने अपने दरबारियों से पहले ही कह के रखा था कि उसके किसी भी बात पे, किसी भी जोक्स पे आप लोगों को हंसना नहीं है, वरना मैं आपको पनिश करूँगा. तो इस तरह से जितनी बार भी तेनाली ने किसी को हंसाना चाहा, तो कोई भी उसकी बात पे हंसा नहीं. बहुत सारी ट्रिक्स उसने, फनी ट्रिक्स उसने अपनाई कि लोगों को हंसी आ जाए या स्माइल कर दे लोग, लेकिन फिर भी किसी भी दरबारी ने उसकी बात पे ना हंसा और ना ही स्माइल किया. इस तरह से 15 दिन गुजर गए, लेकिन उसके जितने भी एफर्ट्स थे, जो भी मेहनत थी, वो सारी फेल हो गई और लोगों ने उसके ऊपर एक बार भी नहीं हंसा. इनफैक्ट दे यूज टू यॉन एट दैट टाइम वन एवर ही तेनाली ट्राइड टू शो एनी टैक्टिक्स. तेनाली अंडरस्टूड दैट समथिंग वॉज अ मिस. समथिंग वॉज अ मिस मीन्स समथिंग वॉज रॉन्ग एट दैट टाइम. तेनाली ने अकेले बैठ के बहुत ज़्यादा पॉन्डर ओवर किया, सोचा कि क्या बात हो सकती है, क्या अब उसे दूसरे तरीके से कुछ चलना करना चाहिए जिससे कि वो लोगों को इम्प्रेस कर सके, बाबर को इम्प्रेस कर सके. देन वॉट ही डिसाइडेड, ही रियलाइज्ड दैट द मुगल कॉर्टियर वर डेलिबरेटली कीपिंग ए सोम्बर फेस. डेलिबरेटली मीन्स जानबूझ के, सोम्बर मीन्स सिंपल. तेनाली न्यू दैट डिफीट वुड मीन लूजिंग प्रेस्टीज एंड ऑनर फॉर विजयनगर एज वेल एज हिज ओन पोजिशन देयर. सो ही थॉट ऑफ ए फ्रेश प्लान. उसने रियलाइज़ किया कि मुगल कॉर्टियर्स जो भी थे वहाँ पे, शाही दरबारी जितने भी थे, वो लोग जानबूझकर अपना सीरियस फेस बना के रहते थे और जानबूझकर उसके जोक्स पे, फनी जोक्स पे हंसते नहीं थे. तो उसने अपने दिल में ये बात डिसाइड कर लिया, एकदम डिटरमाइन कर लिया अपने आप को कि हार तो नहीं माननी, क्योंकि अगर हार मान लिया मैंने, हार को एक्सेप्ट कर लिया, तो इसका मतलब कि मैं विजयनगर की सारी जो प्रेस्टीज है, शान व शौकत है, या उसका जो सम्मान है, वो सारा सब कुछ ख़त्म हो जाएगा. साथ ही साथ उसकी जो पोजीशन है वो भी ख़त्म हो जाएगी. तो इसलिए उसने एक फ्रेश प्लान के बारे में सोचा. व्हाट ही थॉट ऑफ, लेट्स सी. बाबर वॉज इन द हैबिट ऑफ गोइंग फॉर ए वॉक एवरी डे. ही वुड बी अकम्पनीड बाय अ मिनिस्टर. The minister's job was to carry pouches of gold coins to distribute to the poor on the instructions of the king. तो उसने बाबर के बारे में पहले ये सोचा कि देखते हैं कि बाबर रोज़ सुबह वॉकिंग पे जाता कहाँ है. तो उस बाबर की एक हैबिट थी कि वो सुबह वो रोज़ एक वॉक पे जाते थे, और उसके साथ एक मिनिस्टर होता था जिसके पास बहुत सारी सोने की शर्फियाँ होती थी, पाउचेज होते थे. पाउचेज मीन्स वो जो छोटे छोटे बैग्स होते हैं जिसमें सोने के सिक्के डाले जाते थे पुराने टाइम पे, तो उसी को पाउचेस कहते हैं. ओके, तो वो अपने साथ में रख के लेके जाते थे कि रास्ते में जो भी उनको कोई गरीब या पुअर इंसान दिखेगा तो वो उसको राजा के कहने पे वो गोल्ड कॉइन्स दे देते थे. ओके, वन डे तेनाली डिस्गाइज्ड हिमसेल्फ. डिस्गाइज मीन्स रूप धारण कर लेना या अपने आप को चेंज कर लेना, हाइड कर लेना, छुपा लेना. हिमसेल्फ एज एन ओल्ड लेबरर विद ए स्पेड ऑन हिज शोल्डर एंड ए मैंगो सैपलिंग इन हिज हैंड. हैविंग मैंगो सैपलिंग मीन्स अ प्लांट ऑफ मैंगो, छोटा पौधा आम का. हैविंग सर्वेड बाबर्स रूट क्लोजली, तेनाली फाउंड ए स्पॉट बाय द यमुना रिवर वेयर ही न्यू बाबर वुड सी हिम. तो एक दिन रोज़ रोज़ वो क्या करता था पहले, व्हाट ही यूज्ड टू डू, जो तेनाली रोज़ पहले राजा के पीछे, बाबर के पीछे जाके उसने ये रोज़ उसका रूटीन चेक कर लिया कि किस रूट से जाता है, किस रास्ते से ये गुजरता है. तो वो यमुना रिवर के पास उसने एक स्पॉट, एक जगह ढूंढ ली थी जहाँ पर उसको अपने प्लान, जो भी उसने सोचा था उसके माइंड में जो कुछ भी था वो वहीं पर करने वाला था. तो उसने एक दिन क्या किया कि अपने आप को एक बूढ़े मजदूर के रूप में रूप धारण कर लिया उसका, साथ ही एक स्पेड ले ली अपने हाथ में, वो जो मजदूर लोग कुल्हाड़ी लेते हैं वो ले ली अपने हाथ में, और उसके हाथ में एक एक आम का पौधा ले लिया. और इस तरह से वो उस रास्ते में जाके खड़ा हो गया जहाँ से बाबर अपने मिनिस्टर के साथ यमुना रिवर के, यमुना नदी के किनारे से गुजरने वाले होते हैं. When Tenali spotted Babar approaching, approaching means coming near, नज़दीक आना, he began to dig the ground. Babar was surprised to see an old man with a white beard planting a mango sapling. He couldn't help asking.
जैसे ही तेनाली ने बाबर को नजदीक आते देखा, वो जल्दी से ग्राउंड को, जमीन को उसने डिक करना शुरू कर दिया, खोदना शुरू कर दिया। बाबर ने देखा उस बूढ़े व्यक्ति को और देख के बहुत ही ज्यादा, क्योंकि उसकी व्हाइट बियर्ड थी, सफेद दाढ़ियां थी, बहुत बूढ़ा वो बना हुआ था उस वक्त, वो अपना रूप धारण करके। तो उसने देखा कि इतना कोई बूढ़ा व्यक्ति, बाबर ने देखा कि इतना कोई ओल्ड पर्सन है जो कि इतना बूढ़ा होने के बावजूद मिट्टी को खोद रहा है, और उसके हाथ में एक आम का पौधा भी है, तो वो क्या करना चाहता है? तो इसलिए उसने उससे पूछा, बड़े मियाँ, व्हाट आर यू डूइंग? जहाँ पना, आई एम प्लांटिंग ए मैंगो सैपलिंग, रिप्लाइड तेनाली रमन। बट बड़े मियाँ, बाबर से, यू अपेयर क्वाइट ओल्ड, इवन इफ दिस सैपलिंग टेक्स रूट, ग्रोज एंड बियर्स फ्रूट, वॉट वुड यू गेन? श्योरली यू वोंट बी अलाइव। तो बाबर बोलते हैं कि बड़े मियाँ, आप क्या कर रहे हो? और वहाँ पे जहाँ जो तेनाली रमन था, जो बूढ़े आदमी का रूप धारण करके खड़ा था उस वक्त, उसके हाथ में एक मैंगो सैम्पलिंग थी, तो उसने कहा कि जहाँ पना, मैं एक आम का पौधा लगा रहा हूँ, जमीन से पौधारोपण कर रहा हूँ। तो उस पे बाबर ने कहा कि लेकिन बड़े मियाँ, तुम तो बहुत बूढ़े हो चुके हो, अगर ये सैपलिंग लग भी जाती है और जब तक इसकी जड़ें आएंगी, जब तक इसमें फूल आएगा, फल आएगा, तब तक तुम्हें क्या मिलेगा? ही आई एम श्योर कि तब तक तुम जिंदा भी नहीं रहोगे। देन वॉट हैपन नेक्स्ट, वॉट तेनाली रिप्लाई टू बाबर, वी विल सी इन द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द चैप्टर। ओके, सो इन दिस वीडियो, बिकॉज इट्स गोइंग टू बी वेरी लेंथी, इन दिस वीडियो वी विल टेक ए पॉज हेयर, ओके, बुक मार्क हेयर, वोंट बी अलाइव, एंड वी विल कंटिन्यू टुमारो फ्रॉम वेयर वी हैव स्टॉप्ड टुडे। ओके, सो थैंक यू।